Okay, so let's start the second part of the lecture. So because I've split this into two parts, why? Because this is the second part starts so that you have a recording of the first part and separately for the second lecture. So we will now starting the second lecture of the course, and this lecture is titled as the formulation of governing equations. So now from that onward, we start doing some mathematics of the vibrations, the basic mathematics. And if you understand these mathematics, then we will move towards more complex systems. Okay. So vibration modeling. Now we have, when start modeling the systems, vibration systems, we have three basic vibration systems. The first system is called as the mass spring system. This is the first fundamental system that we will start modeling it. The mass spring system, as you can see in on your screen, that it has a mass and a spring. So spring has a, as I have told you in the last lecture, a spring has the ability to store elastic potential energy. As you can see also, that it actually stretches or contracts, thereby storing the potential energy. And the mass has the ability to acquire the kinetic energy. So system can move. So the first basic system, which consists of a spring and a mass, is a mass spring system. The second fundamental system is the pendulum system. And again, you can easily remember from your maybe from your FSC that pendulum system is again a very fundamental system that you study vibrations with. And we will try to model this vibration system, pendulum system as well. The third system is the torsional vibration system. And a torsional vibration system, what we have is a disc or a certain rotating mass, and there's a shaft attached to it, this shaft. And this shaft, as I told you in the last lecture, has a certain torsional stiffness. Here, this shaft has a certain torsional stiffness. So these are called torsional vibrations. As I told you in the first lecture, that I am doing a project with HIT that is related to the torsional vibration of crankshaft. So torsional vibrations is the most important phenomena in shafts, like in crankshaft and camshaft or in normal shafts. So they're very common phenomena. So first we will try to model these three basic systems. Okay, so let's start with the mass spring system. Okay, so I am doing this, all these things on this white paper. I'm deriving it on with my own hands. So you can either do right now with me, or you will have the PDF form of this, what I'm writing on this pad. And everyone can see this board, white line board. Yes, sir, board ko hum dekh sakte hain. Kindly aap iski PDF baad mein bhej dijiyega. मैं भेज दूंगा आपको, इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएंगी, इसकी रिकॉर्डिंग भी आपको मिल जाएगी, तो आप रिकॉर्डिंग से भी देख सकेंगे और इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी. ओके ओके, द फर्स्ट सिस्टम दैट वी विल मॉडलिंग इज द मास स्प्रिंग सिस्टम. ठीक है, this is the first system that we are now modeling. Now consider that we have a spring K and a mass M. Okay, and I just drawing a wheels here. This indicates that this mass can only move in this direction, as we have seen in the last lecture. This mass can only move in the horizontal direction. So how many degrees of freedom are there? So we have one mass, degrees of freedom,
वी हैव वन मैस एंड दैट मैस कैन मूव इन ओनली वन डायरेक्शन विच इज अ लीनियर डायरेक्शन सो इट्स अ वन डिग्री ऑफ फ्रीडम. सो वन डिग्री ऑफ फ्रीडम मीन्स इट हैज वन इक्वेजन ओनली. ओके सो नाउ लुक एट okay as I told you in the last lecture that we derived the equation of motion of the vibration system using Newton's second law of motion which is summation f is equals to ma. Are you, if you all have seen this relation summation f is equals to ma and just quickly I will again give you a brief explanation of this relation. So it says that if sum of all the forces acting on a system results in a body to move and that is equals to ma then or you can say is not equals to zero. I will again repeat, if sum of all the forces acting on a body is not equal to zero then body moves with an acceleration equal to a and you can formulate this relation as summation f is equals to ma. Now, as you know from your previous understanding of mathematics courses, that the A is nothing but dx square by dt square, where acceleration is the double derivative of the displacement with respect to time, and you can also write this as x double dot, where double dot represents the time derivative of displacement. So two dots means two derivatives. If you write x dot, it's a one derivative, it's a velocity. So if you write double dot, it's a acceleration. So we can rewrite this formula as mx double dot. Okay, now we see the forces on the this mass. So now we have one force that is mx double dot in this direction. If body is moving in this direction, let's say its displacement is x of t, so it has the one force which is mx double dot, which is same as this force. This is called inertial force. Yes, the force generated due to the motion of the mass. Clear? Okay. The second force that is generated is because of the spring, because as this body moves in the right direction m, so as this body can move in this direction, so spring actually stretches, so spring then generates a reaction force due to the motion of the mass in the right direction, and that is equals to k times x, and that is according to the Hooke's law. Hooke's law states, providing that spring is within elastic limit. If spring is within elastic limit, then x of t, so the spring force is nothing but k x. Okay. So is there any other force? Now if we consider this to be a frictionless, although there is also a frictional force here, but what we are considering is to be a frictionless, so frictional force must be equals to zero. If there is a frictional force, as in many real cases it is, so then you have to also consider the friction effect of frictional force as well. Okay. So another very important point, very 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 important point, what Newton says is, if the force, okay, so if I just write here equals to, ye isko main isi tarah likh raha hu mx double dot. Ab yahan pe maine wo forces likhni hai jo is system mein exist karti hai left side pe. यहां मैंने वो फोर्सेस लिखनी है जो सिस्टम में एग्जिस्ट करती है इस साइड पे. ओके, पहली फोर्स है के एक्स और ये स्प्रिंग फोर्स है. न्यूटन ने एक बात कही थी और वो ये कही थी कि जितनी भी फोर्सेस
जो सिस्टम के अंदर से जनरेट होंगी, दोबारा मैं गौर से ये बात सुनिएगा, वो फोर्सेस जो सिस्टम के अंदर से जनरेट होंगी उसके साथ हमेशा माइनस साइन आएगा। वो फोर्सेस, एक एमएक्स डबल डॉट है, वो छोड़ दें, वो इनर्शियल फोर्स है, वो राइट साइड पे है। वो फोर्सेस जो कि जनरेट हो रही है सिस्टम में बिकॉज ऑफ द इंटरनल एलिमेंट्स ऑफ द सिस्टम, लाइक अगर आप इसको देखें तो स्प्रिंग जो है वो फोर्स स्प्रिंग सिस्टम का हिस्सा है, मास स्प्रिंग सिस्टम का हिस्सा है, उसकी वजह से जो फोर्स पैदा होगी वो के एक्स होगी, लेकिन क्योंकि स्प्रिंग इस सिस्टम के अंदर मौजूद है इसलिए वो माइनस साइन के साथ होगी। अभी मैं आपको बताऊंगा इससे आगे जाके कि ऐसी फोर्सेस भी होती हैं जो एक्सटर्नल होती हैं, उसको हम प्लस के साथ लिखते हैं। हाँ, और जितनी एक्सटर्नल फोर्सेज होंगी उसको हम प्लस के साथ लिखेंगे। लिखना आपने सारी लेफ्ट साइड के ऊपर है, कोई भी फोर्स आपने यहां नहीं लिखनी, कोई भी फोर्स आपने इस तरफ नहीं लिखनी, आपने हर फोर्स लेफ्ट साइड पे लिखनी है। क्लियर? आपने हर फोर्स जो है वो हमने यहां पे कुछ भी नहीं लिखना, हमने हर फोर्स जो है वो लेफ्ट साइड पे लिखनी है। सो माइनस क्यों आया? क्योंकि ये इंटरनल फोर्स है, ये स्प्रिंग सिस्टम के अंदर से जो जनरेट हो रही है। ओके, सो अभी हम आगे वाली अभी बात नहीं करते, अभी हम आगे चलेंगे तो फिर बात करेंगे। ओके, इसके अलावा फ्रिक्शन फोर्स सिस्टम के अंदर से प्रोड्यूस हो रही है, चूंकि ये सिस्टम और सरफेस का इंटरेक्शन है, लेकिन चूंकि हमने इसको जीरो ले लिया इस वजह से हम यहाँ पे इसको नहीं लिखेंगे। इसके अलावा कोई फोर्स एग्जिस्ट करती है सिस्टम में? इसके अलावा कोई और फोर्स एग्जिस्ट नहीं करती सिस्टम में, इसलिए जो है वो हम इसको जो है वो इसी तरह लिखेंगे। अब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, गौर से देखिएगा। अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, एम एक्स डबल डॉट प्लस के एक्स इक्वल्स टू जीरो, तो मैंने क्या किया, मैंने इस जो टर्म थी इसको मैं राइट हैंड साइड पे ले गया, इसको मैं यहां पे ले गया। ठीक है, अच्छा, डिवाइडिंग बाय एम ऑन बोथ साइड्स, सो एक्स डबल डॉट प्लस के ओवर एम टाइम्स एक्स इक्वल्स टू जीरो, क्या आपके पास इक्वेशन बन गई। इसको गवर्निंग इक्वेशन कहते हैं, ये मास स्प्रिंग सिस्टम की, दिस इक्वेशन इज कॉल्ड गवर्निंग इक्वेशन ऑफ मास स्प्रिंग सिस्टम। क्लियर? तो ये हमारे पास गवर्निंग इक्वेशन आ गई। ओके, थोड़ा सा आगे चलते हैं। अभी क्वेश्चन अगर आपके होंगे तो मैं लूंगा, थोड़ा सा ठहरिए, बस मैं ये जरा इसको सॉल्व कर लूं। ओके, एक बड़े मजे की बात है इसके अंदर, और मजे की बात क्या है, ये बात आपने बहुत गौर सुनी है, ये बात बार बार रिपीट होगी। वट एवर अपीयर्स विद एक्स, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, एक्स के साथ कुछ भी होगा, यहां पे के ओवर एम है, ये जे ओवर टी हो, कुछ एक वेरिएबल हो, 10 वेरिएबल हो, 100 वेरिएबल हो, कुछ भी हो, एक्स के साथ जो कुछ भी होगा, प्रोवाइडेड कि आपके पास यहां पे जो नंबर है वो 1 हो। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, अगर आपके पास एक्स डबल डॉट के साथ 1 है, 1 का मतलब है एक्स डॉट डबल डॉट के साथ कोई भी वैल्यू होगी उसको आप डिवाइड कर देंगे, तो जो भी बचेगा एक्स के साथ, ये दिस इज द स्क्वायर ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी, दिस इज द स्क्वायर ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी। ये कुछ भी हो सकता है, ये के ओवर एम भी हो सकता है, ये कोई और बहुत बड़ा कॉम्बिनेशन भी हो सकता है, लेकिन अगर आपने सिस्टम की नेचुरल फ्रीक्वेंसी फाइंड करनी है तो वो कैसे फाइंड करेंगे, वो जो भी एक्स के साथ आएगा वो स्क्वायर ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी होगा। यानी कि अगर हम इसको रीराइट करें तो ये होगा एक्स डबल डॉट प्लस ओमेगा एन स्क्वायर एक्स इक्वल्स टू जीरो। क्लियर? सो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं,
अब सवाल ये पैदा हुआ कि नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या चीज होती है। ओके, नेचुरल फ्रीक्वेंसी की डेफिनेशन मैं आपको बता देता हूँ। नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज अ फ्रीक्वेंसी एट विच अ सिस्टम वाइब्रेट्स एट इट्स ओन विल। अगर आप सिस्टम को डिस्टर्ब करें तो वो अपनी विल पे वाइब्रेट करे, वो अपनी विल पे वाइब्रेट करे, उसको हम कहते हैं नेचुरल फ्रीक्वेंसी। इसका मतलब ये है कि मिसाल के तौर पे आपके पास एक लेट्स से मास स्प्रिंग सिस्टम ही ले लेते हैं, आप इसको डिस्प्लेस करें और छोड़ दें, ये वाइब्रेट करेगा। आपने कभी देखा होगा इसको कॉमन ऑब्जर्वेशन में भी, आप इसको डिस्प्लेस करें, मास को छोड़ दें, तो इसकी मोशन ऐसे होगी, अप डाउन अप डाउन अप डाउन अप डाउन, इस तरह की मोशन होगी। ये जिस तरह वाइब्रेट कर रहा है ये इसकी अपनी विल है, आपने इसको फोर्स नहीं किया, आपने इसको सिर्फ डिस्प्लेस किया, उसके बाद इसको छोड़ दिया इसके हाल पे। ये जिस जिस पैटर्न पे ये वाइब्रेट करेगा या उसकी खास फ्रीक्वेंसी होगी, मिसाल के तौर पे अगर हम इसको ड्रॉ करें, लेट्स हम इसके पैटर्न को ड्रॉ करने की कोशिश करें कि ये किस तरह वाइब्रेट कर रहा है, लेट्स से कुछ इस तरह वाइब्रेट कर रहा है फॉर एग्जाम्पल, तो इसकी एक और खास फ्रीक्वेंसी होगी, वो फ्रीक्वेंसी क्या होगी। लेट्स से अगर मैं यहाँ पे लाइंस ड्रॉ करूँ, अगर ये टाइम है आपके पास और ये आपके पास डिस्प्लेसमेंट है और ये कैपिटल टी होगा, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी, 1 ओवर कैपिटल टी। क्लियर? तो आपके पास ये क्या होगा, ये इसकी फ्रीक्वेंसी होगी, इसको नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहते हैं। इसको इस टर्म को इसको नेचुरल फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अब बात आ गई कि जी एफ एन, ये जो आपको नेचुरल फ्रीक्वेंसी एफ, इसका इससे क्या रिलेशन है ओमेगा एन से। तो आपको पता है कि ओमेगा एन बराबर होता है 2 पाई एफ एन के, तो आप कोरिलेट कर सकते हैं इसको आपस में, कोई मुश्किल बात नहीं है। ठीक है, सो ओमेगा एन इज इक्वल टू 2 पाई एफ एन, सो यू कैन नाउ राइट दैट सो ओमेगा एन इज नथिंग बट अंडर रूट के बाय एफ। सो ओमेगा एन इज नथिंग बट अंडर रूट के बाय एफ, सो इट मीन्स दैट द नेचुरल फ्रीक्वेंसी इज डिपेंडेंट ऑन द स्टिफनेस ऑफ अ स्प्रिंग डिवाइडेड बाय द मास दैट इज अटैच टू अ स्प्रिंग स्क्वायर रूट, एंड इज अ यूनिट ऑफ, इट हैज अ यूनिट ऑफ रेडियंस पर सेकेंड। एंड इफ यू वॉन्ट टू फाइंड दी ओके इफ यू वॉन्ट टू फाइंड दी एफ एन, एंड दैट इज नथिंग बट यू नो सॉरी इफ यू वॉन्ट टू फाइंड एफ एन, सो एज वी नो ओमेगा एन इज नथिंग बट 2 पाई एफ एन, सो एफ एन इज नथिंग बट ओमेगा एन ओवर 2 पाए, एंड इफ यू जस्ट पुट द वैल्यू ऑफ ओमेगा एन विच इज एज वी नो फ्रॉम प्रीवियस स्लाइड इज के बाय एम, सो यू कैन से इट्स अंडर रूट के बाय एम ओवर 2 पाए, और इन सिंपल वर्ड्स 1 ओवर 2 पाए अंडर रूट के बाय एम। द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट द यूनिट ऑफ एफ एन इज नाउ साइकल्स पर सेकेंड और हर्ट्ज। सो दिस इज द फंडामेंटल मॉडलिंग ऑफ अ पिसिक मास स्प्रिंग सिस्टम। ओके, आई बी एडिंग अ न्यू कॉन्सेप्ट, मैं उसके बाद आपका क्वेश्चन लूंगा, क्योंकि मेरे पास टाइम भी थोड़ा शॉर्ट है। ओके, नाउ कंसीडर दिस मास स्प्रिंग सिस्टम टू बी अ वर्टिकल सिस्टम इंस्टेड ऑफ हॉरिजॉन्टल सिस्टम, वी नाउ कंसीडर दिस मास टू बी अ वर्टिकल सिस्टम। नाउ व्हाट आर द फोर्सेस, नाउ इसको देखें, सो इफ एक्स ऑफ टी इज डाउनवर्ड, सो वी हैव वन फोर्स दैट इज अगेन एम एक्स डबल डॉट, we have a counter force because the spring stretching that is equals to kx, and there is another force that is
W, that is W weight, and that is equals to mg. If you want to write the, again using the Newton's second law of motion, summation F is equals to mx double dot. So if I write the forces on the left hand side, so we have minus kx, and now the W is the force due to the external source. It is due to the gravity. Although mass is a part of the system, but the force is because of the gravity, and that is the external force. So we write here with the plus sign. So we write here with the plus sign. Clear? If we write here with a plus sign, because of the, it's an external force. अगर कोई question है तो थोड़ी देर ठहर जाए, मैं अभी आपको मौका देता हूँ. Okay, now with the plus sign. Now there is another very important concept, is that just look at these two forces, this force and this force. Okay, I am drawing the force pattern now. Okay, if there is a mx double dot downward, there must be a kx upward. But if system is at, let's say, if system is at equilibrium, if system is at, this is, let's say, this is equilibrium position. So what is the value of mx double dot and kx? If a system is at equilibrium, the kx is zero, the mx double dot is zero, because the acceleration is zero at the mean position, and displacement also zero at mean. So acceleration is zero at mean position, and displacement also zero at mean position. So it means that these forces have a changing effect. It changes as x and x double dot changes. So at the extreme position, it has the maximum values. At mean position, it has the minimum values. Whereas for the weight, it has no dynamic effect. Weight has no dynamic effect. Dynamic effect simply means it does not change with the motion of the mass. The weight does not necessarily change with the motion of the mass. It can only, what it can only do is, well, let's say if I does not displace this mass, so I'm drawing here. So अगर मैं यहाँ पे इसको hold करता हूँ, for example, अब जेम इस concept को लेके आएगा. मैंने mass को यहाँ से hold किया हुआ है, इस जगह से, ये देख, इस जगह से hold किया. mass को छोड़ दूँ एकदम, बिल्कुल slightly, ये mass थोड़ा सा नीचे आ जाएगा. स्प्रिंग स्ट्रेच होगा वेट की वजह से. ये आपने देखा होगा मैकेनिक्स की लैब में, आपके जेहन में शायद हो कि आप कभी इसको लगा के, मैस को लगा के थोड़ी देर के लिए छोड़ते हैं तो हल्का सा मैस नीचे आता है. इसमें हल्की सी स्प्रिंग में डिफ्लेक्शन होती है, इसको हम डेल्टा कहते हैं, इसको स्टैटिक डिफ्लेक्शन भी कहते हैं. हल्की सी डिफ्लेक्शन होती है और इसकी वजह से जो स्प्रिंग में फोर्स जनरेट होती है वो के डेल्टा के बराबर होती है. और वो फोर्स क्यों जनरेट होती है? वेट की वजह से. और वो वेट के बराबर होती है. मैं दोबारा बताता हूँ, जब भी आप स्प्रिंग के ऊपर कोई मास अटैच करें और उसको हल्का सा रिलीज करें तो स्प्रिंग थोड़ा सा स्ट्रेच हो देगा इस एम के वेट की वजह से. और जब वो स्ट्रेच होगा तो उसमें कुछ ना कुछ स्प्रिंग फोर्स जनरेट होगी जो कि बराबर होगी के डेल्टा के. डेल्टा क्या चीज कहलाती है? द डेल्टा इज कॉल्ड स्टैटिक डिफ्लेक्शन. ठीक है, कॉल्ड स्टैटिक डिफ्लेक्शन. इसकी वजह से आपके पास, और यहां पे हम इसलिए, अब चूंकि अब देखें जो स्टैटिक डिफ्लेक्शन है ये इंटरनल फोर्स है. तो स्टैटिक डिफ्लेक्शन है, ये इंटरनल फोर्स है. क्यों इंटरनल है? फिर अगेन ये स्प्रिंग में प्रोड्यूस हो रही है, ये स्प्रिंग का हिस्सा है. सो क्या होगा, हम यहां पे क्या करेंगे? माइनस के डेल्टा. अब गौर करें कि W वेट की वजह से, W जो वेट की वजह से है
और के डेल्टा इस वेट की वजह से स्प्रिंग में प्रोड्यूस हो रही है, क्योंकि ये आपस में बराबर है, ये कैंसल आउट हो जाएंगे। आपके पास फिर क्या रह जाएगा, माइनस के एक्स इक्वल्स टू एम एक्स डबल डॉट, और ये फिर आगे से वही क्या है, उसी तरह एम एक्स डबल डॉट प्लस के एक्स इक्वल्स टू जीरो, उसी तरह एक्स डबल डॉट प्लस के ओवर एम एक्स इक्वल्स टू जीरो, एक्स डबल डॉट प्लस ओमेगा एन स्क्वायर एक्स इक्वल्स टू जीरो, सेम है। बताने का आपको मकसद इतना सा है कि अगर मास स्प्रिंग सिस्टम हॉरिजॉन्टल हो या वर्टिकल हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सिस्टम का डायनेमिक बिहेवियर या सिस्टम का वाइब्रेशन बिहेवियर एक जैसा होता है, चाहे सिस्टम हॉरिजॉन्टल हो या सिस्टम वर्टिकल हो। एनी क्वेश्चन अप टिल नाउ? मेरे ख्याल में बस टाइम भी थोड़ा सा रह गया, अब कुछ सवाल है तो आप कर ले जल्दी से, कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आया तो वो पूछ लें। एनी क्वेश्चन? एक नो सर। पॉइंट समझ आ गया सारों को? ये जो आपको यस मैंने यस सर। मॉडल जो बताया है, ये जो मॉडल दिखाया है मैंने, ये जो मॉडल मैंने दिखाया, इसको कहते हैं गवर्निंग इक्वेशन। इसे कहते हैं गवर्निंग इक्वेशन। गवर्निंग इक्वेशन से मतलब है ये वो इक्वेशन है जो एक मास स्प्रिंग सिस्टम की मोशन को आपको बताएगी ये कैसे मूव करेगा, ठीक है? तो इसको गवर्निंग इक्वेशन कहा जाता है। अगर आप इसको देखें तो ये किस नेचर की इक्वेशन है? इट्स अ मत सेकंड ऑर्डर, इट्स अ सेकंड ऑर्डर होमोजीनियस होमोजीनियस लीनियर ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। तो दिस इक्वेशन इज सेकेंड ऑर्डर होमोजीनियस लीनियर ओडीई या ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। अगर ये नॉन लीनियर हो फिर क्या होगा? पहुंचने का मतलब है यहाँ पे कहीं ना कहीं हो सकता है पावर 1.5 आ जाए, तो ये आपके केस में नहीं होगा, ये बैचलर्स में नहीं होता, मैं वैसे आपको बता रहा हूँ। पहुंचने का मतलब है यहाँ पे कुछ स्क्वायर आ जाए, अगर एज लॉन्ग एज इसकी पावर 1 रहे, एज लॉन्ग एज इसकी पावर जो है वो 1 रहे, तब तक आपके पास ये सिस्टम लीनियर होता है। अगर आपके एक्स या एक्स डबल डॉट की पावर में थोड़ा फर्क आ जाए, यानी कि 0.9 हो जाए या ये 1 से ज्यादा या कम हो जाए, तो ये नॉन लिनियरिटी हो जाती है, जो कि सिस्टम को सॉल्व करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। इसलिए बैचलर्स लेवल पे ये नहीं होता, इसलिए ये लीनियर है। होमोजीनियस क्या होता है, कोई बता सकता है? होमोजीनियस मैंने क्यों कहा इसको? एनीवन? प्लीज, आसान सा कॉन्सेप्ट है, ओडी का बड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसको होमोजेनियस इक्वेशन क्यों कहा है मैंने? क्योंकि सर इसमें सिर्फ एक्स यूज हुआ, सिंगल इसमें क्या सिर्फ एक्स वेरिएबल है। नहीं, होमोजेनियस इसे तो भी कहते हैं, होमोजेनियस ओडी किसे कहते हैं जिसकी राइट हैंड साइड जीरो के बराबर हो, ये होमोजीनियस इक्वेशन होती है। देखिए ऑटोमेटिकली आपने गौर किया कि राइट हैंड साइड, और जब आप इसको आप उठा के यहाँ ले आएंगे तो यहाँ तो ऑटोमेटिकली जीरो रह जाएगा ना एक तरफ, तो अगर राइट हैंड साइड होमोजीनियस हो, सॉरी जीरो हो, तो ये होमोजीनियस इक्वेशन होती है। देखो सेकेंड ऑर्डर क्यों कहा है, क्योंकि उसमें सेकेंड डेरिवेटिव है, ये देखें ये इसका सेकेंड डेरिवेटिव है, डिस्प्लेसमेंट का ये सेकेंड डेरिवेटिव है, डबल डेरिवेटिव है, इसको हमने कहा इसलिए कि ये सेकंड ऑर्डर है। सो आप कह सकते हैं मास स्प्रिंग सिस्टम की इक्वेशन की नेचर क्या है गवर्निंग इक्वेशन की? इट्स अ सेकंड ऑर्डर होमोजीनियस लीनियर ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। मतलब मैं रिपीट करूं, द गवर्निंग इक्वेशन ऑफ अ सिंपल मास स्प्रिंग सिस्टम इज नथिंग बट अ सेकंड ऑर्डर होमोजीनियस ऑर्डिनरी लीनियर ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन।
मेरा ख्याल टाइम हमारा ख़त्म हो गया, हम अभी इसको इसका सलूशन हमने देखना था, लेकिन वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर जो होगा वो उसमें इसको देखें।